हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Realme के C20 के बारे में और जानेंगे दोस्तों इसके बारे में सब कुछ। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। तो दोस्तों इसके बॉक्स में हमें एक चार्जर मिलता है और दोस्तों USB केबल मिलती है और दोस्तों एक सेम इजेक्टर टूल मिलती है। दोस्तों इसमें कुछ यूजर गाइड्स मिलते हैं। दोस्तों इसमें हमें केस नहीं मिलता है। दोस्तों इसके प्रोसेसर की बात करें तो दोस्तों इसमें है MediaTek का Helio का G35 प्रोसेसर, जो कि दोस्तों एक एंट्री लेवल प्रोसेसर है। दोस्तों यह ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। दोस्तों ये एंड्रॉइड 10 पर वर्क करता है। दोस्तों इस प्रोसेस में आप मीडियम सेटिंग में आराम से गेमिंग कर सकते हैं। दोस्तों बात करें इसके कैमरे के बारे में तो दोस्तों इसमें 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और दोस्तों 5 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा है। दोस्तों जिससे आप फ़ोटो ठीक ठाक निकाल सकते हैं। दोस्तों इससे आप फुल HD तक वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। दोस्तों बात करें इसकी डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों इसमें 6.5 इंच की HD प्लस डिस्प्ले है जो कि 60 है रिफ्रेश रेट के साथ आती है। दोस्तों जो कि 120 है टच सैम्पलिंग रेट भी है और दोस्तों इसमें 400 नट्स ब्राइटनेस भी है, जिससे आपको दोस्तों डेली यूजेज में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। दोस्तों बात करें इसकी सार वैल्यू के बारे में तो दोस्तों इसकी सार वैल्यू है बॉडी के लिए है दोस्तों 0.497 और हेड के लिए है 0.982, जो कि विद इन लिमिट है। दोस्तों बात करें इसकी बैटरी के बारे में तो दोस्तों इसमें बैटरी काफ़ी बड़ी है, जो कि 5000 mAh की और जो कि दोस्तों 10 वाट के चार्जर के साथ आती है। जिससे आपको दोस्तों 1 से 1.5 दिन आपका आराम से निकल जाएगा। और दोस्तों इस फ़ोन का वेट है लगभग 190 ग्राम। दोस्तों कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों इसमें वाईफाई कॉलिंग, GPS, गूगल मैप और दोस्तों बाकी सभी अदर सेंसर्स और फीचर्स भी हैं। और दोस्तों इसमें 3.5 mm ऑडियो जैक भी है। और दोस्तों इसकी प्राइस है 2 GB 32 GB वाले वेरिएंट की 7,499 रुपये, जो कि दोस्तों प्राइस काफ़ी ठीक है। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। दोस्तों जिसको एक बजट लेवल फ़ोन लेना हो तो उसके साथ वीडियो शेयर ज़रूर करें।